हेलो फ्रेंड्स, ये बहुत ही एक छोटा बर्ड का बच्चा है। ये मिला है हमको। इसका मम्मी ने उसको छोड़कर कहाँ चला गया पता नहीं है। अभी हम लोग उसको थोड़ा पानी के साथ भात है जो उसको मिलाकर खिला रहा है। खिलाने के बाद थोड़ा अच्छा लग रहा है। मुझे लग रहा है वो ठीक हो सकता है। इसका आंखें अभी तक नहीं खुला है। बहुत ही छोटा बच्चा है। 2-3 दिन का बच्चा होगा, लेकिन उसका मम्मी को क्या हो गया पता नहीं है। हम लोग कोशिश करते हैं उसको ठीक करने के लिए। इसका मम्मी और पिताजी एक साथ था। एक दिन क्या हुआ, एक बार नीचे गिर गया, उसके बाद एक डॉग ने उसको मार दिया। उसी के बाद क्या हुआ, एक बार उसका मम्मी सिर्फ था। मम्मी उसको खिलाता है, लेकिन उसका भी अभी तक पता नहीं है कहाँ चला गया। क्या उसका भी डॉग ने खा लिया पता नहीं अभी तक। हम लोग कोशिश करते हैं इसको खिलाकर थोड़ा बड़ा कर देंगे, और अच्छा होने के बाद हम लोगों को भी अच्छा लगेगा। वो भी सुस्त है, खा रहा है। चोक देखा गया, चोक देखा है, चोक उसका नींद, उसका जब बांसा है वहाँ हम लोग उसको दे दिया। अभी वो बांसा पर है। देखिए, उसका मम्मी आएगा। हम लोग सोच रहे हैं क्या होगा पता नहीं है।